क्या आपको पता है ऐसा कौन सा पक्षी है जो सिर्फ बारिश का पानी पीता है? और क्या आप जानते हैं ऐसा कौन सा पक्षी है जो 3 से 4 दिन तक लगातार उड़ सकता है? डोंट वेरी, जानेंगे, बस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नंबर 1, कोयल एक ऐसा पक्षी है जो कभी जमीन पर नहीं उतरती है। नंबर 2, बाज एक ऐसा ताकतवर पक्षी है जो अपने साथ लगभग 6 किलो का वजन उठाकर आसमान में उड़ सकता है। नंबर 3, हार्मिंग बर्ड अकेला एक ऐसा पक्षी है जो सीधा और उल्टा दोनों तरफ उड़ सकता है। नंबर 4, सोटी टर्न एकमात्र ऐसा पक्षी है जो 3 से 4 दिन तक लगातार उड़ सकता है। नंबर 5, चातक एक ऐसा पक्षी है जो बारिश के पानी के अलावा और कोई पानी नहीं पीता है।